पानी देखो रे वाह मजा आ रही है। ओए ओए फोन ना भीग जाए, ऐसी तैसी हो जाएगी। तो अभी तो वापस जा रहा हूँ मैस पे, क्योंकि अभी फ्रेंड्स ये नए मिले हैं जिनके साथ फ़ोटो शूट हुआ था। तो अभी तो मैस जा रहा हूँ खाना खाने। उसके बाद अभी बात हुई है, वो कह रहे हैं कि यॉट वगैरह भी है, 500 रुपये लेते हैं, 500 तो देखते हैं वो यॉट पे जाने को मिलेगा कि नहीं। अगर मिलेगा तो उसकी वीडियो दिखाएंगे आपको। अली भाई भाई साहब हॉस्टल के पीछे का व्यू देख लो, यहाँ पर भी पहाड़ी पहाड़ है। ये हमारी पारी हो रही है, ये हम हैं, ये अपने यार हैं, यहाँ की पार्टी हो रही है। तो गाइस ये अपनी मिनी बस है जिससे हम जा रहे हैं यार्ड के पास। तो ये सब अपने भाई लोग हैं, सब जा रहे हैं सबके साथ।